हेलो दोस्तों, हमने मंगाया है TVS का नंबर 1 कीबोर्ड, जो इंडिया का सबसे बेस्ट कीबोर्ड है। आज हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, देखते हैं भाई कैसा है। देखिए, ये रहा कीबोर्ड। इसके बाहर की क्वालिटी, इस पे आदमी लटक के फांसी लगा ले, फिर भी ना टूटे। इसमें लगभग वेट 1.5 kg होगा। इसकी बटनों की बात करें तो आउटपुट बहुत ही अच्छा है। इसका आउटपुट काफी बेस्ट, देखिए बिल्ड क्वालिटी।